अरविंद जी, आपका फ़ोन आया है। अरविंद जी, कृपया अपना फ़ोन उठा लीजिए। मिस्टर अरविंद जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। अरविंद जी, आप कहाँ पर हैं? आपका फ़ोन की घंटी बहुत देर से बज रहा है। कृपया अपना फ़ोन उठा लीजिए अरविंद जी। आपको किसी ने तहे दिल से याद किया है। कृपया अपना फ़ोन उठा लीजिए अरविंद जी। प्लीज़ पिक अप द कॉल। आपका अर्जेंट मीटिंग है अरविंद जी।